اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد قل الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اس کا ثواب سید مخدوم جہانیہ جہانگشت رحمۃ اللہ کی روکا صلی اللہ علیہ وسلم اعوذ باللہ السمیع العلیم العظیم الحفیظ بوجہ الکریم وسلطان القدیم من الرجس الخبیث المخبث الشیطان اللعین الرجیم وقبیلہ ونفقہ ونفسہ وحمزہ بسم اللہ الرحمن الرحیم تمام نبیوں کے سردار حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور تمام مذاہب کے سردار دین اسلام کے پیروکار السلام علیکم طبتم صلاۃ وسلام تمام نبیوں کے سردار پر اور دنیا کے عظیم ماں باپ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ماں باپ پر. آج کی گفتگو جو ہے وہ 49 مرحلے میں داخل ہو گئی اور آج ان کے بارے میں گفتگو کرنا چاہتا ہوں. ان کا نام اسم گرامی نام نامی سید جلال الدین مخدوم جہانیہ جہاں گشت سہروردی رحمۃ اللہ علیہ. تاریخ پیدائش آپ کی جو ہے وہ 1308 ہے جس کی یہ 2013 جا رہی ہے اور تاریخ وصال جو ہے وہ آپ کی 1384 ہے. تو اس کو اگر گنا جائے تو اس حساب سے ٹوٹل آپ کی عمر جو ہے وہ 76 بنتی ہے 76 years. جائے پیدائش جو ہے وہ آپ کی اونچی شریف ہے. یہ اونچی شریف بہاول پور جو ہے یہ پاکستان کے اندر ہے. آپ کے والد گرامی کا نام سید احمد کبیر اور ان کے والد گرامی کا نام سید جلال الدین بخاری سرخ پوش سہروردی رحمۃ اللہ علیہ. آپ کا جو خاندان ہے اس کے نام کے ساتھ بخاری لگتا ہے. تو یہ بخاری جو ہے اس کی ریزن یہ ہوتی ہے کہ یہ بخاری سادات کی جو ہے وہ ایک شاخ ہے بخارا سے جنہوں نے ہجرت کی ہے تو وہ اپنے نام کے ساتھ جو ہے وہ بخاری لکھتے ہیں. تو آپ کا خاندان بھی جو ہے وہ بخارا سے ہجرت کر گیا. سید جلال الدین بخاری سرخ پوش مخدوم جہانیہ کے دادا جو ہیں انہوں نے دو شادیاں کی, دونوں مولانا بدر الدین رحمت اللہ علیہ کی صاحبزادیاں تھیں. پہلے ایک سے نکاح کیا, ان کا جب وصال ہو گیا اس کے بعد پھر دوسری سے نکاح کیا. تو دوسری شادی بی بی زہرا سے کی, یہ زہرا نہیں ہوتا زہرا سے کی. ان سے اللہ تعالیٰ نے ان کو بیٹا دیا سید احمد کبیر. ان کو اللہ تعالیٰ نے دو بیٹے دیے, مخدوم جہانیہ جہاں گشت اور سید صدر الدین راجن قطال. یہ قطال جو ہے یہ بڑے کاف کے ساتھ بھی ایک بک میں ہے اور چھوٹے کاف کے ساتھ بھی ہے. راجو بھی ہے اور راجن بھی ہے, دونوں لفظ ہیں. سید مخدوم جہانیہ جہاں گشت رحمت اللہ علیہ آپ کا خاندان اچ شریف میں رہتا. آج بھی یہ اچ شریف جو ہے آپ جائیں تو اثار قدیمہ جو ہیں وہاں آپ کو ملیں گے. اثار قدیمہ سے مراد کیا ہے؟ یعنی مزارات. ملیں گے اور مزارات کے اوپر جو کام ہوا ہے وہ آپ کو نظر آئے گا. ایرانی سٹرکچر جو ہے, جو بلڈنگز ہیں ان کا جو کلر ہوتا ہے, جو ٹائلنگ وہاں ہوتی ہے, ویسی ہی آپ کو اونچ شریف کے اندر بھی ملے گی. اس لیے کہ اونچ شریف کے اندر جو مزارات بنائے گئے ہیں یہ انہی معماروں نے بنائے ہیں کہ جو ایران سے آتے تھے یا جنہوں نے ایران سے مکان بنانے جو ہیں وہ سیکھے تھے. اونچ شریف مرکز بنا سید جلال الدین سرخ پوش سہروردی رحمۃ اللہ علیہ کی وجہ سے وہ مرکز بنا. اور یہ مرید تھے بہاء الدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے. ہاں یہ بات یاد رکھیے گا. تو اشرفی سلسلہ کے بانی سید اشرف جہانگیر سمنانی فرماتے ہیں کہ آپ کی ولادت جب ہوئی, مخدوم جہانیہ جہانگشت کی جب ولادت ہوئی تو آپ کے والد گرامی سید احمد کبیر رحمۃ اللہ علیہ جو ہیں وہ محدث اچ شریف عالم بعمل حضرت جمال خندارو کے پاس جو ہے وہ لے کر گئے. یہ اس وقت وہاں اچ شریف کے خانقاہ اور یونیورسٹی کے اندر حدیث مبارکہ پڑھایا کرتے تھے, ان کے پاس لے گئے کہ آپ دعا کیجئے بچے کے لیے. دیکھیے کہ سادات بھی علم کی کتنی تعظیم اور عزت کرتے ہیں کہ جو حدیث پڑھاتے ہیں حالانکہ خود بہت بڑی گردی ہے لیکن پھر یہ تعظیم ان کی کر رہے. تو انہوں نے بچے کو لیا
مخدوم جہاں یا جہاں گشت اور ان کے لیے دعا کی. اور یہ جب لے کر گئے تھے بچے کو تو تب شب برات یعنی سورج ڈوب چکا تھا. تو عالم بامل محدث اچ شریف جمال خندارو رحمۃ اللہ علیہ آپ نے بچے کی پیشانی کو دیکھتے ہوئے فرمایا, کہنے لگے یہ بچہ اتنا ہی مشہور ہوگا اور اتنا ہی بابرکت ہوگا لوگوں کے درمیان جتنی آج کی رات ہے. اس کے بعد چونکہ یونیورسٹی گھر کے اندر تھی, پرانے زمانے کی جتنی خانقاہیں ہیں نا وہ اپنی خانقاہ کو یونیورسٹی بنا لیتے تھے, اس کو پرانے زمانے میں مدرسہ کہتے تھے. جتنا عظیم پیر ہوتا تھا اتنا ہی علم اس کی خانقاہ کے اندر ہوتا تھا. تو خانقاہوں کو مشکل کچھ نہیں ہے, آج بھی خانقاہوں کا قبضہ ہو سکتا ہے, لیکن وہ کیسے کہ ہر خانقاہ کا جو گدی نشین ہے وہ وہاں مدرسہ بنا لے. لیکن اس کی طرف جانب 24 آور پوری توجہ دے, پارٹ ٹائم نہیں توجہ دینا, پوری توجہ دینا. اور جب اسے خانقاہ کو اپنا مرکز بنا لیں گے پھر باطل کسی طرف سے گھس نہیں سکتا. تو جب خانقاہوں کے اندر نظام الدین والملت والاولیاء کا نظام نہیں رہا تو پھر ان کا مقام نہیں رہا. جب تک خانقاہوں کے اندر نظام الدین والملت والاولیاء کا نظام رہا ہے تو تب تک خانقاہوں کا بھی مقام رہا ہے. تو سید جلال الدین بخاری سرخپوش رحمۃ اللہ علیہ آپ نے اچ شریف جہاں رہ رہے ہیں اپنی خانقاہ کو آپ نے یونیورسٹی بنا لیا, تو وہاں اب تعلیم حاصل کرنے لگے. بیٹے بھی اولاد بھی وہاں پڑھتی تھی, تو آپ پڑھ رہے ہیں, قرآن آپ نے حفظ کیا, گرامر آپ نے پڑھی, آپ نے جو ہے وہ علم ناف علم صرف ادب لغت چلتا رہا کام پڑھتے رہے. اور ایک بات یہ ہوتی ہے کہ جب بچہ علم سیکھ رہا ہوتا ہے تو اس کو ادب سکھانا ضروری ہوتا ہے ساتھ, یہ بات یاد رکھیے گا. اگر آپ کا بچہ علم سیکھ رہا ہے ادب نہیں سیکھ رہا تو بہت بڑا نقصان ہوگا, وہ علم اسے نقصان پہنچائے گا. اور یا تو نقصان تو تب پہنچائے گا جب آ جائے گا, آئے گا ہی نہیں, علم آتا ہی ادب سے. یہاں امریکہ کے اندر اسکول کالجز کے اندر میں دیکھتا ہوں بچے استاد کے سامنے کھا رہے ہیں, بچے استاد کے سامنے مذاق کر رہے ہیں, بلکہ بعض تو ایسی بھی امریکہ کے اندر اخباروں کے اندر آ جاتی ہیں, اس لیے میں بات کر رہا ہوں اخباروں کے اندر آ جاتی ہیں, ٹی وی میں خبریں آ جاتی ہیں کہ اسٹوڈنٹس اور جو ٹیچرز ہیں ان کے تعلقات جو ہیں وہ آپس میں عجیب سے. تو وہاں ادب نہ رہا, اس لیے جب ہمارے مدرسہ کا پڑھا ہوا کوئی بچہ امریکن اسکول میں جاتا ہے تو اس کا ادب دیکھ کر ٹیچرز جو ہیں وہ بڑے حیران رہ جاتے ہیں. ہم جیسے ادب کرتے ہیں, ہم بولتے نہیں ہیں, بات کرتے ہیں تو سر جھکا کے بات کرتے ہیں, ان کے سامنے کوئی ایسی نازیبا حرکت نہیں کرتے. تو ادب بڑا ضروری ہوتا ہے اور یہ ادب ملتا ہے مدرسہ کے اندر. اب آپ دیکھیے, میں مثال دیتا ہوں آپ کو, سید جلال الدین سرخ پوش بخاری رحمۃ اللہ علیہ کی خانقاہ اچ شریف کے اندر, جسے میں یونیورسٹی کہتا ہوں, میں خانقاہ کو خانقاہ نہیں کہتا, میں اسے یونیورسٹی کہتا ہوں جو پرانی خانقاہ ہے, وہاں سے جید عظیم لوگ نکلے ہیں. تو اس کے اندر آپ پڑھ رہے ہیں تو یہ جو مخدوم جہانیہ جہاں گشت رحمۃ اللہ, 7 سال ان کی عمر ہوئی اور یہ ماں باپ ادب سکھاتا ہے, تو والد گرامی نے ان کو کھجوریں دی, ایک تھال, کہا جاؤ جا کر محدث اعظم کو دے دیجئے جمال خندارو رحمۃ اللہ علیہ, انہیں جا کے کھجوریں پیش کیجئے برکت کے لیے, وہ تقسیم کر دیں گے. تو بیٹا لے کر گیا, جب جا کر دیں انہوں نے کھجوریں بانٹی اور ان میں سے 2 کھجوریں جو ہیں وہ ان کو بھی دے دی, تو انہوں نے کھجوریں جو ہیں گٹھلی سمیت کھا دی. مخدوم جہانی جہاں گشت رحمۃ اللہ علیہ نے گٹھلی سمیت کھجوریں کھا دی, تو آپ مسکرا پڑے, کہنے لگے بیٹے سید زادے تو نے گٹھلی سمیت کھجوریں کھا دی؟ کہا ہاں حضور. کیونکہ ہو سکتا تھا کہ بچے ہوتے ہیں وہ اکثر کھا جاتے ہیں, تو آپ نے سمجھے شاید بچہ جو ہے وہ انجانے میں کھا گیا. ہم نے کہا ہاں ہاں مجھے معلوم ہے میں گٹھلی سمیت کھا گیا. کہنے لگے کیوں, گٹھلی تو نکال لیتے. کہنے لگے حضور آپ نے اپنے ہاتھ مبارک سے وہ مجھے کھجوریں پکڑائی ہیں تو آپ کے ہاتھ کی برکت کھجوروں میں گٹھلی میں بھی سرایت کر گئی, تو میں نے کہا کہ یہ برکت والی گٹھلیاں نیچے کیوں پھینکوں, میں اسے خود کھا گیا. اللہ اکبر, اللہ اکبر, دیکھا آپ نے. آپ بڑے خوش ہوئے, بڑے خوش ہوئے. فرمانے لگے سید زادے بیٹے تو اپنے خاندان کا نام روشن کرے گا. لو بتاؤ اس کے اندر کون سی ڈکشنری ہے, اس کے اندر کوئی لبید کے کتنے اشعار ہیں, کوئی نہیں. ایک ادب کا جملہ ہے, ایک ادب کا جملہ ہے, اور اس جملے کے نتیجے میں دعا مل رہی ہے کہ تو اپنے خاندان کے نام کو روشن کرے گا.
तो इसलिए अपने बच्चों को अदब सिखाया करें, और उसका बेहतरीन तरीका यह है, आप अपने बच्चे को बताओ कि आपके वालिद गरामी अगर जिंदा है तो इनके हाथ चूमो, झुक कर सलाम करो, तो वह जब दूसरे का सलाम करेगा और नमाज जब वो पढ़ेगा वो फिर आपका भी अदब करने लग जाए। तो हम जब बच्चों को ये सिखाएंगे, नबी का अदब नहीं सिखाएंगे, वली का अदब नहीं सिखाएंगे, बड़े का अदब नहीं सिखाएंगे, वो फिर बदतमीजी करता है वो बच्चा, फिर वो किसी का अदब नहीं करता। तो मखदूम जहानी जहांगश रहमतुल्लाह अलैह 7 साल के अंदर, यहाँ से अंदाज़ा लगा लीजिए कि जिस बच्चे में इतना अदब है कि वो उस्ताद के हाथ की दी हुई खजूर की गुठली को नीचे नहीं फेंक रहा, तो वो बच्चा कितना इलम सीखेगा। आपने खूब पढ़ा, खूब पढ़ा आपने, तो अहदीस की बुक भी पढ़ते रहे, हदीस, इल्म हदीस, असूल, असूल फिकह, ये आपने पढ़ा। तो काजी बहाउद्दीन जो हैं ये बहुत बड़े फकीह थे, माहिर थे फिकह के अंदर, इनसे आपने जब पढ़ा तो इब्तदा से आखिर तक तकरीबन किताबें आपने पढ़ डाली। आखिरी कुतब आप पढ़ रहे थे, हिदाया, इनके इसबाक आप ले रहे थे, अलामा काजुद्दीन, अलामा काजी बहाउद्दीन से ले रहे थे, तो उनका विसाल हो गया। हिदायत शरीफ पे जब आप पहुंचे, असूल की आखिरी किताबों पे जब आप पहुंचे, तो उस वक्त इनका विसाल हो गया। जब विसाल हुआ, अगर विसाल ना होता तो ये अपनी ही यूनिवर्सिटी में सारे पढ़ते, लेकिन चूंकि असबाक आखिरी थे, अब आपके वालिद गरामी ने आपको मुल्तान भेज दिया। मुल्तान जो है वो इनका मरकज था, और मुल्तान भी यूनिवर्सिटी थी, वो भी खानकाह है, और वो खानकाह भी यूनिवर्सिटी। आप देख रहे हैं कि तब जितनी बड़ी बड़ी खानकाहें हैं वो यूनिवर्सिटी होती थी, वहाँ ज़ाहरी और बातनी तमाम उलूम दिए जाते थे, वहाँ दरवेश भी रहते थे, मेहमान भी रहते थे, गरीब और यतीम फकीर इनका भी सिलसिला चलता रहता था, और वह साथ में तुलाबा पढ़ते भी रहते थे। तो अब उच्च शरीफ के अंदर पूरा इल्म है, लेकिन एफिलिएटेड है ये बहाउद्दीन ज़करिया रहमतुल्लाह अलैह की खानकाह के साथ, क्योंकि वहाँ से दादा ने सारा सीखा हुआ है। अब आप वहाँ पहुँचे, और जब वहाँ पहुँचे तो मखदूम जहानिया जहाँ गश्त रहमतुल्लाह अलैह का इस्तकबाल किया गया। इस्तकबाल क्यों किया गया? कि आपके दादा जो हैं वो यहाँ से पढ़ कर गए हैं, आपके दादा ने फैज लिया है यहाँ से, इस्तकबाल किया गया। तो पीर मुर्शिद जो हैं ये उनकी खानकाह है। सैयद जलालुद्दीन सुरखपोश रहमतुल्लाह अलैह का पोता सैयद जलालुद्दीन जहानिया जहाँ गश्त बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह के पोते शेख रुकनुद्दीन मुल्तानी के पास पहुंचे। आप जब मदरसा में पहुंचे तो उन्होंने इस्तकबाल किया और ये तारुफ करवाया। तारुफ जरा सुनिएगा कैसे करवाया। लोगों से ये कहने लगे, यूनिवर्सिटी के असातिज़ा से कहने लगे, ये सैयद जलालुद्दीन सुरखपोश बुखारी रहमतुल्लाह का पोता है, मिलने नहीं आया, पढ़ने आया है। कि तुम समझो कि शायद मिलने आया हमें, नहीं, पढ़ने आया है। और सुनो, ये मदरसा में क़याम करेंगे, मेहमान खाने में नहीं, मदरसा में क़याम करेंगे, और इनका खाना हमारे घर से आया करेगा, और हमारे घर से भी नहीं, जो खाना मैं खाता हूँ उसमें से दिया जाएगा सैयदजादे को, और आपके लिए जो है वो ख़ास किस्म का एक रोगन मिलाकर, जैतून मिलाकर, कुछ मेवाजात मिलाकर खाना आपके लिए बनाया जाता था थोड़ा सा, और उसमें से आधा जो है वो आपको दिया जाता। अब आपने वहाँ पढ़ना शुरू कर दिया। आपके पढ़ने के लिए असातिज़ा जो है वो ज़बरदस्त मुकर्रर किए गए। क्यों? इसलिए कि इन्होंने यहाँ से पढ़कर जाना है तो जाकर फिर एक यूनिवर्सिटी को मुस्तकबिल में संभालना है, तो अब ख़ास तवज्जो दी जाएगी। तो ये भी देखना पड़ता है कि आपके पास जो बच्चा पढ़ रहा है उस बच्चे का बैक पीछे मकाम क्या है, बच्चे ने मुस्तकबिल में जाकर क्या करना है, फिर उस हिसाब से जो है वो तवज्जो दी जाती है बच्चे के ऊपर। ये बात याद रखिएगा। तो ये असातिज़ा ही इस बात को समझते हैं। तो आपने अपने चचा शेख रुकनुद्दीन कुतुब आलम रहमतुल्लाह अलैह ने अपने चचा मखदूम शेख मूसा रहमतुल्लाह अलैह को मुकर्रर किया कि आप इनको पढ़ाएंगे, मौलाना मजदुद्दीन को मुकर्रर किया कि आप पढ़ाएंगे, मौलाना नूरुद्दीन को मुकर्रर किया, मौलाना शाहरुख आलम को जो है वो मुकर्रर किया कि आप जो हो बाकी जितनी इनकी कुतुब रहती हैं आप इनको पढ़ाएंगे। तो ये जो हैं 4 असातिज़ा जो हैं इनकी ड्यूटी लगा दी गई। तो जहानिया जहाँ गश्त रहमतुल्लाह अलैह ने बाकी तमाम कुतुब 1 साल के अंदर मुल्तान के अंदर जो है वो अपने पढ़ डाली। ऐसे पीर नहीं बनते, हालांकि इनके अब्बा जी पीर हैं, इनके चाचा जी पीर हैं, इनके दादा जी पीर हैं, इनको तो चाहिए नहीं था कोई किताब पढ़ना, नहीं, सारी किताबें पढ़ी। तो इसलिए हमें ये याद रखना चाहिए कि सिर्फ ये जहन में ना हो मेरे दादाजी पीर हैं, मेरे अब्बा जी पीर हैं, मैं इनके दादा कमाल के ज़बरदस्त पीर, अब्बा वो भी पीर, और ख़ुद आसानी से बन जाते, नहीं,
कहा मैं पढ़ूंगा तो सारा पढ़ा। और जब आप वापस उच्च शरीफ तशरीफ लाने लगे तो उस्ताद मोहतरम ने, प्रिंसिपल साहब ने, शेख रुकनुद्दीन मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने, कुतुब आलम ने, आपने अपनी सवारी का बंदोबस्त किया कि खुश्की पे चलना है तो हमारा घोड़ा जाएगा, और अगर ये सवारी करेंगे पानी के ऊपर तो फिर हमारी कश्ती जिस पे हम सफर करते हैं वो इनके साथ जाए। आप उच्च शरीफ में जब पहुंचे आपने सात किरातों के साथ कुरान मजीद की तिलावत की और वो सीखा है, वो तजवीद जो है वो आपने सीखी, सात तरह से कुरान मजीद को आप पढ़ सकते। ये आपने मालूम है कहां से सीखा? ये जो जमाल खंदारू रहमतुल्लाह अलैह हैं, इनके साहबजादे हैं, वो कुरान मजीद की तिलावत के अंदर बहुत माहिर थे। तब मौलाना रज़ीउद्दीन गंजुल इल्म, इनसे आपने सात किरातों में कुरान मजीद सीखा। और जब आप अपने पोते को पढ़ा रहे थे सैयद हामिद को, गौर से सुनिएगा, मखदूम जहानिया जहां गश्त, जब आप अपने पोते को पढ़ा रहे थे तो फरमाने लगे हमसे सुनो, हमने सात किरातों में कुरान पढ़ा है और जो हमसे सुनोगे वो सही होगा, सनद के साथ होगा। अल्लाह अकबर। चला उसके बाद फिर जब आप पूरा पढ़ चुके तो अब बायत और खिलाफत। ये बायत और खिलाफत का निजाम भी थोड़ा सा खराब हो गया। इसके अंदर इसकी अहमियत को उजागर करना होता है कि जो हम बायत कर रहे हैं हमारे फराइज क्या हैं, और जो वो बायत कर रहा है, जो आया है बायत करने के लिए, उसने बाद में क्या करना है, और असल बायत की जो है ना वो हकीकत क्या है। ये तुम बायत क्यों कर रहे हो, क्या करोगे इसके बाद, तो ये सारी चीजें जो है वो समझाना होती है। तो सारा कुछ पढ़ने के बाद जब आप पढ़ चुके तो अब बायत करनी। आपके दादा पीर वो भी सोहरावर्दी, वालिद ग्रामी सोहरावर्दी, चचा सोहरावर्दी, पूरा घराना तसव्वुफ का, बल्कि सोहरावर्दी सिलसिले का मरकज है उच्च शरीफ के अंदर। तो आपने अपने दादा के पीर जो है उनके पोते शेख रुकनुद्दीन, उनकी जो है वो बायत करनी। अब कितना फैज लिया होगा उनसे, ये भी बड़ी बात होती है, बायत करने के बाद फैज भी लेना, तो कितना फैज लिया होगा। तो फैज लेने के लिए फिर अदब और खिदमत है, जिस तरह इल्म सीखने के लिए अदब है ना, इस तरह फैज लेने के लिए भी अदब। तो मैं एक मिसाल देता हूं, उससे अंदाजा लगा लीजिएगा कितना फैज लिया होगा। सैयद जादे हैं, अपनी बहुत बड़ी गद्दी है, अपनी यूनिवर्सिटी है, अपने मुरीदीन हैं, लेकिन वो सिद्दीकी हैं, बहाउद्दीन ज़करिया मुल्तानी रहमतुल्लाह है। वहां जब पहुंचे रुकनुद्दीन मुल्तानी रहमतुल्लाह, कुतुब आलम की जब बायत कर ली तो आप जरा देखिएगा अदब कितना है। वो ऊपर जीने से उतर रहे थे, तो आपको मालूम है ना सीढ़ियाँ जो होती हैं वो ऊपर से नहीं, पुराने जमाने में आपको पता मिट्टी की होती थी ना, तो ऊपर से उतर रहे हैं, तो जो आखिरी जीना था ना, अब यहां से पांव रखना था यहां, तो आखिरी जो जीना था इसका और इसका फासला जरा ज्यादा था, तो जब फासला ज्यादा होता है तो आदमी के यूं झटका लगता है टांग को। आपने देखा कि जब मुर्शिद नीचे आ रहे हैं तो आप फौरन जाते ही इस बीच में जाके लेट गए कि पीर जब पांव रखें तो आराम से पांव ऊपर आ जाए, उनको दर्द ना हो, झटका ना लगे। आप जब नीचे लेटे तो शेख रुकनुद्दीन मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह ने जब आपको देखा तो यूं शहादत की उंगली अपने दांतों के नीचे दाब दी, तो नीचे झुक के उठा लिया, उठाकर उनका हाथ चूमा, उनका हाथ चूमा, चूमने के बाद सीने से लगा लिया। फरमाया जाओ, हमने तुम्हें फैज दिया, तुम्हें विलायत और मार्फत का आला मकाम दे दिया, और तुमने अपनी इस अदा के साथ ये मकाम पा लिया। अल्लाह अकबर। चला उसके बाद पुराने जमाने के अंदर होता यह था कि बादशाह भी जो होते थे वो पीराने उजाम की इज्जत करते थे, सादात की इज्जत करते थे। उसकी वजह क्यों थी, क्या थी वजह? यह थी कि इनके पास खानकाह होती थी और खानकाह के अंदर तरबियत होती थी माशरे की, और जब माशरे की तरबियत होती थी तो माशरे पर कंट्रोल होता था, माशरे पर कंट्रोल होता था तो बादशाह डरता था इनसे। लेकिन जो तुगलक खानदान का मसला है, तुगलक खानदान जो है वो चिश्तिया सिलसिले से बड़ा घबराता था, इसके अलावा जितने सलासल थे उसकी तरफ उसे कोई खतरा नहीं रहता था, उनकी तरफ वो झुकता था। चिश्ती खानदान के और इस सिलसिले के जितने लोग थे उनको वो तंग करता था, वो दानिस्ता तंग करता था, बहाने बला बना के। क्यों? इसलिए कि चिश्ती सिलसिले की तुगलक खानदान के दौर के अंदर तुगलक की इतनी नहीं चलती थी जितनी चिश्तिया सिलसिले की चलती थी। अब आप समझे, उनकी खान का, उनका सिलसिला, उनका सब जो है ना वो बहुत बड़ा था, तो वो उनसे बड़ा डरता था, इसलिए उनको नुकसान पहुंचाता था। तो ये जो सोहरावर्दी और कादरी, ये जो सिलसिला था, इसकी तरफ तुगलक खानदान जो है वो झुकता था। तो सैयद जलालुद्दीन मखदूम जहानिया जहां गश्त रहमतुल्लाह अलैह जो हैं, ये सोहरावर्दी सिलसिले से ताल्लुक रखते। तो इसने क्या किया कि उनको शेखुल इस्लामी का ओहदा दे दिया, कहा जी आप शेखुल इस्लाम हैं, ओहदा जो है वो आपने ले लिया,
अद्दुरुल मंजूम में लिखा ओहदा ले लिया। जब ओहदा लिया तो कुछ ही दिन गुजरे हैं, शेख रुकनुद्दीन मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह अब खाम में तशरीफ लाए और फरमाने लगे ओहदा छोड़ हज को चला जा नहीं तो गर्क हो जाएगा। जब आपने खाम में आके ये कहा तो आपने फौरन ओहदे से इस्तीफा दे दिया, फरमाने लगे मुझे शेख उलइस्लाम ही नहीं चाहिए, इस्तीफा दे दिया और आप हज के लिए रवाना हो गए। वापिस आए अपने वालिद ग्रामी से आकर कहते हैं अब्बा हुजूर मैं हज पे जाना चाहता हूँ, मैं और जाकर पढ़ूंगा। आपने फरमाया बेटे इंतज़ाम किए देते हैं, परेशान होने की ज़रूरत ही नहीं है, इंतज़ाम कर दिया, मक्का तक के जाने का इंतज़ाम कर दिया, एक घोड़ा भी साथ रवाना कर दिया और जितना भी खर्चा होना था कहा बेटे ये साथ ले जाइए। आपने कुछ ज़्यादा ना तो रख लिया, घोड़ा लेके जब आप जा रहे थे तो आगे से आपको आके चाहने वाले मौलाना जो हैं निज़ामुद्दीन उनका नाम है वो आए आ रहे थे और बेचारे इंतहाई बीमार, उनसे चला नहीं जा रहा था, तो आपने अपना घोड़ा मौलाना निज़ामुद्दीन को दे दिया और फरमा लगे कि आप इस पर बैठकर वापस चले जाइए, हम तो अब जा रहे हैं, हमें इसकी ज़रूरत नहीं। अल्लाहु अकबर जल्ला शान। हालांकि सफ़र वो खुद कर रहे हैं, मौलाना निज़ामुद्दीन का सफ़र थोड़ा सा है, वो किसी ना किसी तरह पहुँच जाएंगे, इनको तो मक्का पहुँचना है, लेकिन अपना घोड़ा उनको दे दिया कि आप जाइए, अब ये सफ़र पर चल पड़े। सफ़र करते हुए जब आप चलते हैं हिंद से वापस हिंद तक तकरीबन 13 साल लगे हैं, हिंद से वापस हिंद तक यानी ये उच्च शरीफ से चल के वापस उच्च शरीफ आने तक तकरीबन 13 साल आपने सियाहत की है। उन 13 सालों में से आपने 7 साल मक्का मुअज़्ज़मा में गुजारे हैं और 2 साल आपने मदीनतुल मुनव्वरा में गुजारे हैं। इसके अलावा बाकी जितने बचते हैं वो कुछ जाते हुए सर्फ कर दिए आपने और कुछ वापसी पर आते हुए कुछ ममालिक के अंदर आपने जो है वो सियाहत की है। आइए देखते हैं अब मक्का मुअज़्ज़मा में पहुंचे, मक्का मुअज़्ज़मा के अंदर आप 7 साल रहे और उन 7 सालों के अंदर आपने क्या किया? क्या आप 7 साल किसी हुजरे में बैठे रहे? नहीं, ये हैं पीर हमारे सैयद जलालुद्दीन मखदूम जहानिया जहां गश्त रहमतुल्लाह अलैह 7 साल मक्का में रहे हैं। तो आप मक्का में रहकर जितनी अहादीस की कुतुब मशहूर अवेलेबल थी आपने सारी की सारी पढ़ डाली। वहां के इमाम, वहां के बड़े मुहद्दिस से, वली कामिल से आपने ये सारी किताबें पढ़ दी, बुहारी, मुस्लिम, अबू दाऊद, तिर्मिज़ी, नसाई, इब्ने माजा, मुअत्ता इमाम मालिक और बायहाकी शरीफ, ये आपने सारी पढ़ डाली किताब, और अरबी के अंदर आपको महारत तामा हासिल होगी। ये होते हैं वली, ये पीर हैं, ये सूफी हैं। और आपने अब 7 साल यहां में कयाम किया, 2 साल आपने मदीनतुल मुनव्वरा, मदीनतुल मुनव्वरा में इमाम अब्दुल्ला याफ़ई रहमतुल्लाह के साथ आपकी दोस्ती रही और वो कभी मक्का में आ जाते थे, कभी वो मदीना में चले जाते थे, और मक्का में भी कभी इमामत कराते थे, कभी मदीना में इमामत कराते, यहां भी वो पढ़ाते थे, वहां भी वो पढ़ाते थे। तो इमाम अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह के साथ आपकी दोस्ती रही। ये मदीनतुल मुनव्वरा में जो आप रहे हैं यहां आपने अवारिफुल मआरिफ, तो चूंकि इमाम याफ़ई रहमतुल्लाह अलैह, शाफ़ई नहीं बोल रहा, इमाम अब्दुल्ला जो हैं ये भी सोहरावर्दी हैं, इनके पास वो किताब थी अवारिफुल मआरिफ जिसको पढ़ा करते थे शेख शिहाबुद्दीन उमर सोहरावर्दी रहमतुल्लाह अलैह, जो मुरीद हैं अब्दुल कादर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह के और बानी हैं सोहरावर्दिया सिलसिले के। कुछ आपके नॉलेज में इजाफा हो रहा है। वो किताब इनके पास थी, उस किताब से आपने अवारिफुल मआरिफ जो है वो पढ़ी। तो मैं कुछ किताबें आपको बताता रहता हूँ साथ साथ, वो अगर आप अपनी लाइब्रेरी की जीनत उन्हें बनाएं और आप खुद पढ़ें तो यकीन जानिए आप फील करेंगे कि आपकी दुनिया, आपकी ज़िंदगी में इनकलाब आ गया। अवारिफुल मआरिफ, रिसाला कुशारिया, फवायदुल फुआद, लताइफ अशरफी, ये मैं साथ साथ आपको बताता रहूँगा, ये खैरुल मजालिस, ये किताबें जो हैं वो आपके पास ज़रूर होनी चाहिए। तो आपने ये वहाँ मदीना में रहकर आपने पढ़ी और तरीका ज़िक्र सीखा, जिक्र का तरीका जो है वो सीखा, रिजालुल गैब और जिन, इमाम अब्दुल्ला याफ़ई रहमतुल्लाह की बड़ी इज्जत किया, ये यमनी है असल में और यहाँ रहा करते थे, इनकी मोहब्बत हो गई, इनको उनसे, उनको इनसे। एक मरतबा क्या हुआ कि इमाम अब्दुल्ला रहमतुल्लाह अलैह आपको मस्जिद नबवी की एक जगह पर ले गए और जाके कहने लगे, मखदूम जहानिया जहाँ गश्त से कहने लगे, भाई तुम यहाँ इबादत किया करो इस जगह पर। कहने लगे, हुजूर यहाँ क्यों किया करो? अब ज़रा जुमला सुनिएगा, यहाँ इबादत किया करो। कहने लगे, इसलिए कह रहा हूँ कि तुम्हारे मुर्शिद जो हैं शेख कुतुबुल आलम रुकनुद्दीन मुल्तानी सोहरावर्दी रहमतुल्लाह हर जुमुआ और हर सोमवार को यहाँ आके इबादत किया करते थे। अल्लाहु अकबर जल्ला शानो, कहाँ मुल्तान और कहाँ मदीनतुल मुनव्वरा, हर जुमुआ और हर सोमवार को वो यहाँ आकर इबादत किया करते थे।
ये क्या है? हो सकता है कि अभी आप लोग या बच्चे या कोई नए आदमी मेरी बात सुनते हो तो कहेंगे मुख्तार ये ऐसा पॉसिबल है यार। हाँ, इस ये टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल होती है, इसे कहते हैं तय जमानी और तय मकानी। ये तय मकानी क्या होता है? जब आप तसव्वुफ में माहिर हो जाएंगे ना, रूहानियत के अंदर, ये सफ़र कुछ भी नहीं होता भाई। हाँ, फिर उनको मालूम पड़ जाता है कि हमको कहाँ से निकल के कहाँ चले जाना है। मैं एक सिंपल सी मिसाल दे देता हूँ, ज़्यादा लंबी गुफ्तगू नहीं करता क्योंकि मेरी आदत नहीं है। साइंस में जाऊँ, फिक्र में जाऊँ, इन चीज़ों में जाऊँ, मैं तो लोगों को सिर्फ सादा चीज़ें बता रहा हूँ। आइंस्टाइन जो है ना, उसने एक वर्म होल का बताया था कॉन्सेप्ट। वर्म होल क्या होता है? वो उसने वर्म होल ये बताया था ऐसे करके, कहने लगा देखो अगर तुम इस तरह, ये जमीन है और ये आसमान है, अगर तुम यहां से सफर करके यहां जाना चाहो तो तुम्हें कई नूरी साल लग जाएंगे। नूरी साल यानी लाइट की स्पीड से सफर करते हुए तुम्हें कितने ही साल लग जाएंगे कि तुम यहां पहुंचो, तो इतनी जिंदगी नहीं है। 186,000 माइल पर सेकेंड तुम सफर करो तो कई साल लग जाए तो भी ना पहुंच पाओ। लेकिन अगर तुम्हें वर्म होल का पता चल जाए तो फिर तुम यहां से दाखिल हो तो थोड़े देर में यहां पहुंच जाओगे। आइंस्टाइन ने बहुत पहले नजरिया दिया था और यही मेराज में है। हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहां से बैतुल मकदस गए, बैतुल मकदस से वहां सीधा ऊपर चले गए। तो यहां से सीधा क्यों नहीं गए, वहां से क्यों गए? इसलिए कि वो तमाम रस्ते जो हैं जिनमें शॉर्टकट है, वो रास्ता वहां से जाता था ऊपर, और वो खास रास्ता था। इसलिए जिब्रील अलैहिस्सलाम को बार बार अपना नाम बताना पड़ा है। जैसे यहां FBI की पेंटागन में जाना पड़े या आपको किसी खास जगह पे जाना पड़े तो बार बार आपको अपनी ID बतानी पड़ती है। वो बार बार ID बता रहे थे अपनी, क्योंकि उस रास्ते से कोई गुजरता नहीं है। आप जाइए पेंटागन में चले जाइए, आप किसी जगह जाइए जो अमेरिका या इवन कि आप ये जो आर्मी के हैं, जाइए, आपको हर वक्त बताना पड़ेगा निकाल के यूं। इवन के जो बड़े सेंसिटिव अदारे हैं वहां आपको अपनी आंखें आगे करना पड़ती हैं, वो आंखों को जो है स्कैन करता, फिर उसके बाद हाथ देना पड़ता, फिर जाके दरवाजा खुलता है। मैं सिंपल सा बताना चाहता हूं बस, ताकि आपको समझ आ जाए। तो तय जमानी और तय मकानी क्या होती है कि आप जो हो थोड़े से वक्त में यूं सफर कर लेते हो। अब आप कहेंगे नहीं, हमारी समझ में नहीं आती, हम साइंस को नहीं मानते। तो चलिए, कुरान मजीद को तो मानते हैं ना। तो वो क्या है वाकया सुलेमान अलैहिस्सलाम का? उन्होंने कहा था कि मुझे तख्त चाहिए, तो एक आदमी खड़ा हुआ, काल लजीन दा इल्म मिनल किताब, जिसके पास इल्म था जबूर की, जबूर का थोड़ा सा इल्म था उसके पास, पूरा भी नहीं था। कहने लगा कि मैं लाऊंगा। कब लाई यरतद्दा इलैक तरफुक ट्विंकलिंग विद वन एन आई, आंख झपकने से पहले ले आऊंगा। तो ये ले आऊंगा तो वही है ना जो जाऊंगा भी होगा। तो अब वो गए और आए और पलक झपकने में तो आप उठ के बैठ नहीं सकते, तो वो गए और आए हैं। तो बस ये एक बहुत बड़ी दलील कुरान मजीद के अंदर मौजूद है। इसलिए वलियों पे इतराज मत करना, समझ ना आए तो चुप हो जाओ, इतराज मत किया करो। तो उन्होंने क्या कहा कि जुमुआ और सोमवार को ये मुल्तान से आते हैं, तो अगर सुलेमान अलैहिस्सलाम का उम्मती जबूर का इलम रखने के बाद इतनी दूर जाके पलक झपकने में वापिस आ सकता है, तो जिसके पास कुरान मजीद का इलम है और वो मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उम्मती है, तो उसकी ताकत को मानते हुए हम लोगों को इतनी मार पड़ जाती है कि हम लोग सबका इनकार कर देते। यानी हम सुलेमान अलैहिस्सलाम की उम्मती की ताकत को मान लेंगे, मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मती की ताकत को नहीं मानेंगे। जबूर के इलम वाले की ताकत को मान लेंगे, कुरान मजीद के इलम रखने वाले की ताकत को तस्लीम नहीं करेंगे। अब्दुल कादर गिलानी रहमतुल्लाह अलैह, मेरी बात आप समझ गए? मेरा ख्याल है कि इससे बढ़िया दलील और कोई नहीं होगी। तो आप जो है वो वहां सफर करने के लिए सफर करते और वहां जो है वो पहुंचाते। तो शेख रुकनुद्दीन इमाम अब्दुल्ला याफी रहमतुल्लाह फरमाया, कहने लगे ये कुतुब सिंध हैं और शेख नसीरुद्दीन चिराग देहली जो हैं ये कुतुब हिंद हैं। तो अक्सर जब मखदूम जानी जांगश्त रहमतुल्लाह अलैह इनके साथ बैठते तो ये शेख नसीरुद्दीन चिराग देहलवी रहमतुल्लाह अलैह का जिक्र जरूर करते, इसलिए मैंने उनके बाद इनका जिक्र किया। बंदा नवाज गैसुद्दराज वो उनके खलीफा आजम थे और फिर चूंकि इनका भी उनके साथ ताल्लुक रहा इसलिए मैंने जिक्र उनके बाद इनका कर दिया। मस्जिद नबवी में मखदूम जहानिया जांगश्त रहमतुल्लाह अलैह ने इमामत भी करवाई। अब वो कैसे हो? इमामत के लिए होता है कि लोगों को काबिलियत का इजहार हो, पता चले तो मसल्ला इमामत पर खड़ा करते हैं। तो मखदूम जहानिया जांगश्त रहमतुल्लाह अलैह को क्यों खड़ा कर दिया? हुआ असल में ये कि आपका रंग जो है वो थोड़ा सा मलीह था, सांवला था आपका रंग। क्यों? इसलिए कि आप मुल्तान पर रहते हैं, मुल्तान में गर्मी पड़ती है, उच्च शरीफ, मुल्तान, ये सारा इलाका जो है
یہاں گرمی پڑتی ہے، اور گرمی جہاں پڑتی ہوگی وہاں رنگ ذرا سانولا ہوگا، آپ کا رنگ سانولا تھا تو وہ مدینہ کے لوگوں نے کہا کہ تم سید نہیں ہو، مجاوروں نے کہا تم سید نہیں ہو، انہوں نے کہا اچھا، تو آپ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاؤں کی طرف کھڑے ہو گئے، اور پاؤں کی طرف کھڑے ہو کے کہنے لگا السلام علیکم یا جدی، آ میری جد، آپ سلام ہو، محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اطہر سے جواب آئے و علیک السلام یا ولدی، یا میرے بیٹے تجھ پر بھی سلام ہو، اللہ اکبر جل شانہ، تجھ پر بھی سلام ہو، انت منی و قرۃ عینی، تو مجھ سے ہے، میری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے۔ اور اس وقت وہاں جب آپ نے یہ جملہ بولا تو شیخ بدر الدین یمنی رحمتہ اللہ علیہ بھی موجود تھے، اور مجاوروں نے بھی جملے کو سنا، مجاور تو کھڑے ہو گئے، ہاتھ چومنے لگے، سید زادہ سید زادہ، آپ کے نسب کی تصدیق ہو گئی، تو سب نے کہا حضور آپ امامت کرائیے، تو مخدوم جہانیہ جہاں گشت رحمت اللہ علیہ نے مسجد نبوی میں امامت کرائی۔ ایسے پیر ہوتے ہیں، یہ صوفی ہوتے ہیں، آپ پتہ نہیں کن صوفیوں کو دیکھ کر صوفیہ پر اعتراض کرتے ہیں، یہ ہیں صوفیہ مسجد نبوی میں جا کر امامت کروا رہے ہیں، ہوئے ہیں امام عبداللہ اولیاء کا تذکرہ کر رہے ہیں، تذکرہ کرتے ہوئے ان کے منہ مبارک سے چراغ دہلی رحمت اللہ علیہ کا ذکر چھڑ گیا، تو اولیاء ہند کا ذکر کہ کون کون سے اولیاء ہیں وہاں، تو امام عبداللہ خود ہی کہنے لگے، کہنے لگے دہلی درویشوں سے خالی ہو گیا ہے، سن لو شیخ نصیر الدین چراغ دہلوی کے دور میں یہ بات ہو رہی ہے کہ دہلی درویشوں سے خالی ہو گیا، ہاں مگر جو گزر گئے ہیں ان کا اثر نصیر الدین چراغ دہلوی میں ہے، وہ دہلی کا چراغ ہے، یہاں سے مشہور ہوئے تھے آپ چراغ دہلی، جو اپنے وجود سے مشائخ کے طریقوں کو روشن رکھے ہوئے ہیں۔ تب مخدوم جہانیہ جہاں گشت رحمۃ اللہ علیہ نے ارادہ کیا جب بھی یار واپس جاؤں گا نا میں یہاں سے، میں نصیر الدین روشن چراغ دہلی رحمۃ اللہ علیہ کو ضرور ملوں گا، یہ نظام الدین علیہ رحمۃ اللہ علیہ کے مرید ہیں، ان کو ضرور ملوں گا۔ آپ جو ہیں 9 سال یا 10 سال آپ کو ہوئے تھے، ایک دن آپ مکہ میں لیٹے ہوئے ہیں، کیلولہ فرما رہے ہیں، تو سرکار جب آپ سو رہے ہیں، یعنی کیلولہ جو ہے یہ ظہر سے پہلے تھوڑی دیر کے لیے ہوتا ہے، یہ سنت ہے، کیلولہ فرما رہے ہیں، تو خواب کے اندر شیخ رکن الدین آپ کے پیر مرشد جو ہیں وہ تشریف لائے اور فرما لگے واپس چل، اٹھو تیاری کرو اور واپسی کا رکھتے سفر باندھ، واپسی کا، آپ اٹھے تیاری کی، اب واپس چل، آپ تقریباً 6 حج اکبر کر چکے ہیں، کتنی بڑی سعادت ہے، اور وہاں سے روانہ جب ہوئے تو رستے میں آپ مشہور مشہور جگہوں میں بھی ہوتے آئے، کچھ تو کر چکے تھے جاتے ہوئے، اور کچھ آپ نے واپسی میں بھی، 33 بزرگوں سے آپ نے فیض لیا، 33 بزرگوں سے خرقہ، ان میں سے 20 جو ہیں وہ سہراوردی ہیں، سنا آپ نے، تو حقیقت یہ ہے کہ آپ کے اندر پاور اتنی تھی، آپ جس سے ہاتھ ملاتے تھے اس کا فیض لیتے تھے، خود ہی لے لیتے فیض لے لیتے آپ، اللہ اکبر جل شانہ، اتنی محبت پیدا ہو جاتی کہ وہ بزرگ آپ کو اپنا فیض دے دیتا۔ تو آپ نے جو سفر کیا ہے اس کے 7 سالہ مکہ کا، 2 سالہ مدینے کا، یہ سارا ملا کے 13 سال جو ہے آپ کا پھرنا، کہتے ہیں کہ اس لیے آپ کو جہاں گشت کا ٹائٹل دے دیا گیا، جہاں گشت، گشت تو آپ سمجھتے ہیں پیٹرول، پھرنا، جہان کو پھرنے والا، پورے جہان میں پھرنے والا، 13 سال تقریباً آپ نے سیاحت کی، خیبر، غزنی، افغانستان، بلخ، بخارا، شیراز، تہران، کرمان، ہمدان، استنبول، سنجر، بدخشاں، خوارزم، نیشاپور، تبریز، اصفہان، یمن، شام، دمشق، عراق، مصر، مکہ، مدینہ، ہندوستان کے کئی علاقے، اس وجہ سے آپ کو جہاں گشت کا ٹائٹل دیا گیا۔ اور مخدوم جہانیہ نام آپ کا جو ہے وہ سید جلال الدین ہے، اپنے دادا کے نام پہ ہے، ان کا نام بھی جلال الدین تھا، ان کا نام بھی جلال الدین، آگے پڑا مخدوم جہانیہ اور جہاں گشت، تو یہ جہاں گشت تو آپ سمجھ گئے، اب مخدوم جہانیہ کیا ہے، تو بس جیسے موج آ جاتی ہے بچوں کی، آج بھی ہمارے ہاں عید کا دن ہے، امریکہ کے اندر عید کا دن ہے، میرے بچے میں داخل ہو گئے، عیدی دے دیجیے، تو ایک دن سید جلال الدین مخدوم جہانیہ جہاں گشت رحمۃ اللہ علیہ بہاؤدین زکریا ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے روزہ اطہر پر گئے، ان کی قبر پر، فرما لگے بابا عیدی دو، جواب آیا جاؤ ٹائٹل دیا تمہیں مخدوم جہانیہ کا، کچھ بات سمجھ میں آئی آپ نے۔ اس کے بعد شیخ صدر الدین ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے دروازے پہ گئے، ان کی روزہ پہ فاتحہ پڑھی، کہا کچھ عیدی مل جائے گی، فرما لگے جاؤ مخدوم جہانیہ کا ٹائٹل دیا تمہیں کہ جہان تیری خدمت کرے، پھر آپ اپنے پیر و مرشد شیخ رکن الدین ملتانی رحمۃ اللہ علیہ کے دروازے پہ آئے، ان کی قبر میں،
कहा हुजूर कुछ ईदी दीजिए मुझे। कहा वही ईदी है, जाओ मखदूम जहानिया तुझे ये टाइटल दिया जाता है। तो जब आप बाहर निकले सलाम और फातह पढ़कर बाहर निकले तो बाहर के लोग कहने लगे मखदूम जहानिया मखदूम जहानिया मखदूम जहानिया। तो अब कुछ समझ आ गया आपको, सैयद जलालुद्दीन मखदूम जहानिया जहां गश्त, मखदूम जहानिया टाइटल है जो आपको पीर खाना से मिला है, और जहां गश्त वो टाइटल है जो अवाम ने आपको दिया है 13 साल की सियाहत की वजह से। अल्लाह अकबर जल्ला शान। आप जब वापस तशरीफ लाए तो आपको चराग दहली नसीरुद्दीन चराग रहमतुल्लाह अलैह उनसे मिलने का बड़ा शौक था। हिंद और सिंध में इस्तकबाल हुआ आपका जब आप वापस आए। बादशाह दहली ने भी एक महफिल से जाए कि आप 13 साल 12 साल सियाहत करके आए हैं, आप दहली में भी ज़रा तशरीफ लाइए। तो मैंने आपको बताया कि वो चिश्तियों से खार खाता था, बाकी सलासिल से उसका ज़रा झुकाव नरम था। तो मोहम्मद तुगलक ने कहा कि हम महफिल सजाते हैं आपकी, आप तशरीफ लाइए, आपकी आपके आने पर ये महफिल आपके ऑनर में। आप पहले सीधा बादशाह के पास नहीं गए, शेख नसीरुद्दीन चिराग दहली रहमतुल्लाह अलैह के पास, अल्लाह अकबर, वहाँ गए, उनसे मिले, बैठे, उन्होंने अपनी दस्तार अता फरमाई, खिरका अता फरमाया। तो लिबास आपको पता है सूफियों का थोड़ा सा डिफरेंट होता है, लिबास आपने दिया, खिलाफत भी दे दी, फैज दे दिया। और ये तो कमाल था, जलालुद्दीन मखदूम जहानिया जहांगश्त रहमतुल्लाह का फैज तो ले लेते थे, दिया। तो फरमाने लगे, अर्ज करते हैं हुजूर मैं जा रहा हूँ, बादशाह ने बुलाया है। कहने लगे जाओ इन्हीं कपड़ों में चले जाओ। कहा जी वो जरा अमीराना लिबास पसंद करता। फरमाने लगे नहीं जाओ, तुम इसी लिबास में जाओ, नहीं उतरवाएगा आप उसी दस्तार में और उसी जुब्बा के अंदर। मोहम्मद तुगलक के दरबार के अंदर आप पहुंचे, वहां बैठे, गुफ्तगू हुई, उसने दोबारा से फिर आपको सिंध का सबसे आला ओहदा अता कर दिया। कहा हम सिंध का आपको शेखुल इस्लाम बनाते हैं और 40 गांव खानकाहे मोहम्मदी के लिए आपको दे दी। 40 गांव, ये 40 गांव क्यों देते थे, क्या होता था वो गांव, उनसे उनकी जो जमीन, उस जमीन से जो फसल होती थी वो फसल बेची जाती थी, उसके पैसे जो हैं वो फिर खानका को दिए जाते थे, तो खानका का खर्चा चलता था। तो 40 गांव जो हैं वो आपकी खानका को दे दिए। आप वो ले आए, यानी वो परवाना ले लिया, लेके नसीरुद्दीन चिराग दहलवी रहमतुल्लाह अलैह के पास पहुंचे। कहने लगे हुजूर मैंने तो शेख रुकनुद्दीन अपने मुर्शिद से पूछा ही नहीं है, तो उनकी इजाज़त के बिना मैं ये चीज़ें कैसे ले सकता हूँ। तो आपने फरमाया हम आपको इजाज़त देते हैं कि आप ये चीज़ें ले जाइए, हम आपको इजाज़त दें, आप ये चीज़ें ले जाइए। आप वो लेकर वापस आए, उच शरीफ के अंदर यूनिवर्सिटी तो आपके दादा बना चुके थे, आपके वालिद ग्रामी उसे परवान चढ़ा चुके थे, अब आपने उसको और जो है वो रंग बख्शा। अल्लाह अकबर जल्ला शानो। वो मुरीदीन मुरीदीन आते उनको फैज दिया जाता, इल्म का मरकज बन गए, उनके बेटे आते उनको पढ़ाया जाता, तबलीग भी की जाती, अल्लाह अकबर, और खुद भी आप तबलीग के लिए निकलते, आपके बच्चे जो पढ़ाए हुए वो भी तबलीग के लिए निकलते, आप तबलीग करने के लिए जाते पंजाब में, सिंध में, गुजरात में, बंगाल में, बहुत से लोगों को आपने मुसलमान किया। ये आज बड़ी बड़ी कौमें जो मशहूर हैं, इन कौमों में से कई जो हैं सियाल आपके खानदान की वजह से मुसलमान हुए, ये नून कौम आपके आपके आपकी वजह से आपने इनको मुसलमान बनाया। इनका मूरस आला था राजा वर्धन, वो राजा वर्धन जो है उसको आपने कलिमा जो है वो पढ़वाया। अल्लाह अकबर जल्ला शानो। खानकार और मदरसा दोनों साथ साथ चल रहे हैं, रूहानियत की जाहरी बातनी तलीम भी दी जा रही है और जाहरी तलीम भी दी जा रही है। इल्म के बगैर खुदा शनासी कभी हासिल नहीं हो सकती, दोनों को पढ़ाया, दोनों पढ़ाया जा रहा है। और जब कोई बात करने के लिए आता तो सुनिए, आप जुमला ज़रा सुनिए, बात करने के लिए आता कहते हैं सुनो मैं वकील हूँ अपने पीर शेख रुकनुद्दीन का। जुमला ज़रा सुनिए, खलीफा वकील होता है अपने पीर का, और जब कोई आकर उसके हाथ पर बायत करता है तो अल्लाह ताला एक फरिश्ते को उसके पीर के पास भेज देता है कि फुलां बिन फुलां ने तेरे खलीफा के हाथ पे बायत की। भाई आप इस सिस्टम को मामूली समझते हो? जिसका दिल करता है वो मुंह उठाकर औलिया किराम पे बोलने लग जाता है, झूठों को देख के सच्चों पे एतराज करते हो, क्या निजाम बना रखा है दुनिया का। अल्लाह अकबर जल्ला शानो। तो प्रोफेसर मोहम्मद अयूब कादरी हैं, इन्होंने एक किताब लिखी है, बड़ी ज़बरदस्त किताब है इनकी, हज़रत के ऊपर लिखी है। तो इसके अंदर वो लिखते हैं कि 1,70,286 मुरीद आपने बनाए, अल्लाह अकबर जिन्होंने बात किया। तज़किरा मखदूम जहानिया जहां गश्त, इसमें लिखा है कि आपकी खानका और मदरसा बहुत मशहूर था, इतना मशहूर हुआ कि इब्ने बतूता भी आपके मदरसे में आया है। सुन लीजिए सूफिया का मजाक उड़ाने वालों, सुन लो,
ये उनको पैगाम पहुंचाओ कि इब्ने बतूता इस सूफी की खानकाह में आया है, इतनी बड़ी ये यूनिवर्सिटी थी और उस यूनिवर्सिटी की वजह से ये मशहूर थी। वो यहां आया, ये तकरीबन इब्ने बतूता नाम तो सुना ना आपने, इसका नाम पूरा अबू अब्दुल्ला मोहम्मद बिन अब्दुल्ला लवाती तंजी है बिन बतूता। ये 1330 में तकरीबन कहीं मोहम्मद तुगलक के दौर के अंदर आया इंडिया के अंदर, आके नौकरी भी करता रहा, यहाँ मुलाजमत आपको पता है हर जगह करता रहता, यहाँ भी आया, फिर वहाँ से ये इसने उच शरीफ का सुना, ये उच में आया, वहाँ इसे सैयद जलालुद्दीन मखदूम जहानी जहांगश्त रहमतुल्लाह की खानकाह का पता, यहाँ पहुँचा। और एक किताब में पढ़ता हूँ कि आपने इसको खिलाफत भी दी, यानी इसको खिरका अता किया, अल्लाह अकबर जल्ला शान, लताइफ अशरफी के अंदर हमारे मुर्शिद जो हैं जिनकी वजह से मेरे नाम के साथ अशरफी लगता है, सैयद अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह, आप भी उच शरीफ गए। अब जरा सुन लीजिए अशरफियो, अब जरा अपने पीर का मर्तबा जरा अंदाजा कीजिएगा। ये जितने इंडिया के और पाकिस्तान के अशरफी हैं, ये गौर से समात करें मेरी बात को। सैयद अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं उच शरीफ गया, लताइफ अशरफी में लिखते हैं, यह किताब भी आप लोग अपने मुताले में जरूर की, कहते हैं मैं वहां गया, जब मैं वहां पहुंचा तो आपने उनके बारे में उन्हें देखा, उनके साथ रहे, एक ही मुलाकात नहीं कई मुलाकातें, तो आपने उनके बारे में एक जुमला लिखा, कहते हैं आप मजहरुल अजायब हैं और मस्दरुल गराइब हैं, मजहरुल अजायब हैं और मस्दरुल गराइब हैं, यानी अजीब व गरीब चीज़ें आपसे सादर होती हैं। अल्लाह अकबर फरमाते हैं कि मैं खानकाह में गया तो सैयद अशरफ जहांगीर समनानी रहे, मतलब खुद बादशाह हैं, समनान के बादशाह रहे, कहते हैं कि जब मैं उनकी खानकाह के अंदर गया तो मोहब्बत हो गई मुझसे और मुझे इजाज़त थी कि जहाँ आप रात को इबादत करते थे वहाँ जाने की मुझे इजाज़त थी। मैं पहली रात जो है मैं उस कमरे में दाखिल हो गया जहाँ सैयद जलाल मखदूम जहानिया जहांगश्त रहमत, जलालुद्दीन मखदूम जहानिया जहांगश्त रहमतुल्लाह रात को इबादत करते थे। मैं अंदर कमरे में दाखिल हुआ तो क्या देखता हूँ कि आपका जिस्म 7 हिस्सों में बट कर मुख्तलिफ जगहों में पड़ा हुआ है और हर उज्व से हर हिस्से से अल्लाह ताला की तस्बीह मुख्तलिफ जबानों में अदा हो रही है। मैं एकदम परेशान हो गया जी, देखिए ना, अब आप कमरे में दाखिल हो तो देखोगे सर कहीं पड़ा है, धड़ कहीं पड़ा है, टांगें कहीं पड़ी हैं और हर एक से आवाज़ आ रही है, आप परेशान नहीं होंगे? तो सैयद अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह फरमाते मैं परेशान हो गया। वो एकदम से अपनी असली हालत में वापस आ गए, अपनी असली हालत में वापस आए तो मुस्कुरा पड़े, कहने लगे जाओ अशरफ जहांगीर हमने ये मकाम तुम्हें दिया, अशरफियो खुश हो जाओ हमारे मुर्शिद के पास ये भी मकाम है, कहने लगे जाओ मैंने तुम्हें मकाम दिया, ये मकाम दिया। दूसरे दिन फरमाते हैं अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह में गया तो देखा मैंने उनको कि उनका जिस्म जो है वो बहुत बड़ा हो गया, कमरा छोटा पड़ गया है और जिस्म ऐसे सुराख में से भी गोश्त बाहर निकल रहा है। मैं एकदम डर गया, वो अपनी सूरत में फिर वापस आ गए, वापस आए तो कहने लगे मुझ पर लफ्ज़ अल्लाह, अल्लाह ताला के नाम बसीत, इसमें बसीत की तजल्ली मुझ पर पड़ी और ये तो तुम्हें इतना बड़ा नज़र आ रहा, जाओ ये मकाम भी हमने तुम्हें दिया, अशरफियो फिर खुश हो जाओ। तीसरी रात फरमाते हैं कि हम जब गए तो मखदूम जहानी जहांगश्त रहमतुल्लाह अलैह इसमें नूर की तजल्ली और इतना लतीफ आपका खूबसूरत, इतना लतीफ आपका जो है वो जिस्म, एक एक जर्रा एक एक शय जो है वो मुझे नजर आ रही, अल्लाह अकबर जल्ला शानो, कहने लगे फिर एकदम से आप अपने असली हालत में वापस आए तो कहने लगे ये अल्लाह ताला के इसमें नूर की तजल्ली है हमारे ऊपर, अल्लाह अकबर जल्ला शानो, इसमें जाओ ये मकाम हमने तुम्हें दिया। फिर फरमाते हैं कि ये चीज़ मुझे जब अता कर दी तो उसके बाद उन्होंने तमाम हाजात के लिए तावीज़ गफूरी जो है उसकी मुझे इजाज़त दे दी। तवीज़ों के कुछ नाम होते हैं जैसे पंदरियाँ है, गफूरी है, ये तो इसका इजाज़त दी। और मुझे जब मेरे मुर्शिद सैयद मदनी मियाँ जो अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह की औलाद में से हैं, अब जो हैं सैयद मदनी मियाँ, जब अमेरिका में तशरीफ़ लाए तो उन्होंने मुझे खिलाफत दी तो ऐलान किया, मजमे में थे सब लोग, शहनशाह होटल शहनशाह में बैठे हुए थे तो ऐलान किया, वैसे भी मेरे खिलाफतनामे में भी लिखा तमाम तवीज़ात और तमाम वज़ाइफ जितने हमारे अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह के अता करदा हैं और अशरफी सिलसिले के अंदर वो सब की इजाज़त मैं मुख्तार शाह नईमी को जो है वो मैं देता हूँ। तो ये उनको जो इजाज़त है ये आगे फिर अशरफी सिलसिला में ये चलते आते हैं। अल्लाह अकबर जल्ला शान हो, सैयद अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह आखिरी बार जब उच शरीफ गए तो सैयद जलालुद्दीन मखदूम जहानी जहांगश्त रहमतुल्लाह अलैह ने जितने मशाइख थे जिनसे जो जो आपने वजीफा लिया था, जो जो फैज लिया था, वो नाम ले लेके वो सारे वज़ाइफ सैयद अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह अलैह को अता फरमा दिए।
इसलिए मेरे ज़्यादातर लिसनर इंडिया में हैं, मैं उन सबसे गुजारिश करूँगा कि जो जो अशरफी है वो पुख्ता हो जाए, पुख्ता हो जाए। तमाम पीर सच्चे हैं, तमाम पीर सच्चे हैं, कोई नहीं, लेकिन आप जो अशरफी हैं वो पुख्ता हो जाए। और देखें अपने पीर का, हर चीज़ का कमाल इनके पास है। और जब आपने किसी भी अशरफी सिलसिले पे बात कर ली है, किसी भी लाइन को पकड़ लिया है या किसी भी रस्सी को पकड़ा हुआ है जो जाके मिलती अशरफ जहांगीर समनानी रहमतुल्लाह अलैह से है, तो वो फैज़ आप खींच लोगे अगर आप, आपके अंदर पावर होगी और आप सच्चे होंगे। अल्लाह अकबर जल्ला शानो। मखदूम जहानिया का हिल्म, ये जो हिल्म है ना, मुझे अल्लाह ताला के सारे नाम अच्छे लगते हैं, कमाल के नाम है, लेकिन मुझे सबसे अच्छा नाम उसका नाम हलीम लगता है। क्यों? यह सिफत किसी और के अंदर कमाल दर्जे की नहीं है। इल्म के बाद हिल्म, ये सिर्फ अगर किसी के पास मुकम्मल है तो अल्लाह के पास है और किसी के पास नहीं। इसलिए कहा गया इन रब्बा का अलीम हलीम, तेरा रब अलीम और हलीम है। क्यों? कि जब इल्म आ जाता है फिर हिल्म नहीं रहता आदमी के पास। हिल्म क्या है? हिल्म वैसे टेक्निकल लफ्ज़ नहीं बोलूँगा, सादा बताता हूँ। हिल्म ये होता है किसी से बावजूद उसकी बुराई को जानते हुए ना उसकी इज्जत कम करना ना उसको नुकसान पहुँचाना, बर्दाश्त करते रहना, इसे कहते हैं हिल्म। और भी इसकी तशरीह अलग है, मैं सादा कर रहा हूँ। अक्सर ऐसा होता है कि हमें अगर नॉलेज ना हो तो हम बंदे की इज्जत करते रहते हैं, बंदे पर इनायात करते रहते हैं, और जब हम उसकी, हमें उसकी बुराई का पता चल जाए या उससे नाफरमानी सरजद हो जाए तो फिर हमारा, हमारी इज्जत करना भी ख़त्म हो जाता है, फिर उसके बाद हमारी इनायात भी ख़त्म हो जाती है। वो मेरा रब, वो मेरा रब जो 70 माह से बढ़ के प्यार करता है, वो मेरे हर ऐप को जानता है, मैं कितना गुनाहगार हूँ, मैं कितना गंदा हूँ वो जानता है, लेकिन देख लो ना मेरी आनर ख़त्म हो रही है और ना मेरी इज्जत ख़त्म हो रही है, ना उसकी इनायात ख़त्म हो रही है। इसलिए मुझे इन रब्बा का अलीम और हलीम, ये जो हिल्म है, अगर ये हिल्म ना होता सब तबाह हो चुके होते, किसी की इज्जत ना होती। वो देख लो आज भी अल्लाह मस्तुर न बिस्तर कल जमील, आज भी वो मुझ पे करम कर रहा, मैं इतना गुनाहगार हूं, वो पढ़ते रखता है लोगों के। तो ये हिल्म जो है, ये वली के अंदर ये सिफत होना जरूरी होती है। ये बात याद रखिए, जो सूफी बनेगा वो ये सिफत जहां तक रख सकता है रखे, ज्यादा से ज्यादा क्वान्टिटी इसकी होनी चाहिए उसके अंदर। बुर्दबारी, हिल्म। और एक बात याद रखिएगा, वो एक सालन भी है जिसको हम हलीम कहते हैं, वो गलत है, वो लहीम होता है, वो हलीम नहीं होता। हलीम अल्लाह का नाम है, हलीम किसी सालन का नाम नहीं है। इन रब्बा का अलीम हलीम, वो लहीम है, लहम से लहीम, उसमें गोश्त ज़्यादा डलता है, दाल डलती है, वो लहीम। तो इल्म के बाद हिल्म, अल्लाह अकबर जल्ला शानहू। तो जो सैयद जलालुद्दीन मखदूम जहानिया जहांगश्त रहमत, इनके अंदर हिल्म कितना है जरा देखिए, उसकी ये होना ज़रूरी होता है बंदे के अंदर, कुछ ना कुछ तो हो। आपके पास एक साहब आए मुहर्रिर, कहने लगे हुजूर मेरे बेटे को पकड़ लिया है वज़ीर जहान खान ने, कोई बस नहीं चल रहा हुजूर, कुछ कीजिए। अब अच्छा चलो हम चलते, चलो हम चलते। तो सैयद जलालुद्दीन मखदूम जहानिया जहांगश्त रहमतुल्लाह अलैह जहाँ खान जहाँ वज़ीर के घर जाएगा, अंदर पैगाम पहुँचाया, जलालुद्दीन मखदूम जहानिया जहाँ गश्त आए हैं। वो बाहर ही नहीं आया, अंदर से ही नौकर हुआ था, जाओ उसको बोल दो वापस चला जा, सैयद इधर मत आना, तेरी सिफारिश मैं कबूल नहीं करूँगा। मामला हाई चला गया था कुछ, उसकी उसने इसको अना का मसला बना लिया। आप एक दफ़ा गए, दो दफ़ा गए, तीन दफ़ा गए, चार दफ़ा गए, हर दफ़ा अंदर से जवाब, चल सैयद वापस चला जा, तेरी सिफारिश कबूल नहीं। 19 मरतबा गए, कैन यू बिलीव, 19 टाइम्स बैक एंड फोर्थ, छोड़ दो इसे। वो बोले चल सही है चला जा, अंदर खुद भी नहीं आए, मुलाजम को भेज दे। 20वीं मरतबा जब आप उसके दरवाजे पर गए, एक मुहर्रिर मूली आदमी के बच्चे को छुड़ाने के लिए गए, तो उसने अंदर से नौकर को यह कहा कि सैयद को बोलो यार तेरे अंदर गैरत नहीं है, मैं इतनी मरतबा तुझे कह चुका हूं मेरे दरवाजे से चला जा, तो फिर आ जाता, कोई गैरत नहीं है। आपने फरमाया गैरत हमारे अंदर बड़ी है, लेकिन मैं तेरे दरवाजे पर बार बार मजलूम की मदद के लिए आ रहा हूं, मुझे हर बार आने पर सवाब मिलता है, और मैं ये चाहता हूं कि तू मजलूम की मदद करके ये सवाब तू भी ले ले। जब उसने ये मैसेज अंदर पहुंचाया, खान जहान नंगे सर और नंगे पांव, उस दौर में ऐसा नहीं होता था, नंगे सर और नंगे पांव बाहर आया। आते ही उसने हाथ चूमे, आपके कदमों में गिरा, मुरीद हो गया। उसने खिलत दी, घोड़ा दिया, उस बच्चे को छोड़ा और आपको नजराना दिया, आपने वो सारा नजराना उसको दे दिया, कहा जा तू अब चला जा। ये हिल के यानी दीन की खातर कुव्वत है बर्दाश्त। अल्लाह अकबर जल्ला शानो। आपके अंदर तय मकानी, मैं आपको बता चुका हूँ, ये औलिया को अल्लाह ताला फरमा देता है, ये तय मकानी तय जमानी क्या है, ये टर्मिनोलॉजी है,
क्या है ये तय मकानी क्या होता है कि वक्त जगह सिमट कर थोड़ी हो जाती, तय जमानी वक्त सिमट कर थोड़ा हो जाता है, है ना। सुभान अल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैलन मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सा, लैलन थोड़े सी रात के थोड़े से हिस्से में, तो ये वक्त सिमट कर थोड़ा हो गया, ये तय जमानी है। तो वो जो कुरान में है कि मैं जाऊंगा और आऊंगा, ये तय मकानी है कि मकाम जो है, मकान जो है यानी जगह जो है वो सिमट गई। तो वलियों के लिए तय मकानी होता है। अब इसकी मिसाल दे दूं मैं आपको, तय मकानी मैं दलील कुरान से दे चुका हूं। अब जरा मिसाल देखिए, मखदूम जहानिया जहांगश्त रहमतुल्लाह अलैह जो हैं बंगाल के जो हैं, उनका विसाल हो गया, शेख अलाउल हक, शेख अलाउल हक का बंगाल में इंतकाल हो गया। तो उन्होंने वसीयत पहले यह की थी कि मेरा जनाजा सैयद जलालुद्दीन मखदूम जहानिया जहांगश्त रहमतुल्लाह पढ़ाएंगे। मुरीदीन बड़े परेशान हो गए, कहने लगे वो उच्च शरीफ में रहते हैं या बंगाल में कैसे पहुंच जाएंगे भाई, भाई मुल्तान से बंगाल कैसे पहुंचेंगे। लेकिन मुरीद थे, चुप रहे। वही हुआ कि जब आपका जनाजा तैयार हो गया, सैयद जलालुद्दीन मखदूम जहानिया जहांगश्त रहमतुल्लाह हाजिर। इसे तय मकानी कहते हैं कि आदमी कहीं हो और वह पहुंच जाए, ये कुरान से साबित है। हाँ ये कुरान से साबित है, तो इसलिए परेशान होने की जरूरत नहीं है, कुरान का कोई इनकार नहीं होगा। हाँ अपनी अकल का, अकल का मातम करना चाहिए अगर अकल में समझ नहीं आता। वहाँ फिर उसके बाद आप 40 रोज़ तक रुके रहे उनके बेटे शेख नूर कुतुब आलम की तरबियत के लिए, वो तरबियत करके फिर आप वापस उच्च शरीफ के अंदर आखिरी उम्र में आपने मुस्तकिल कयाम फरमा लिया। और ये सयाहत और सिलसिला और जाने आने का आप फिरते भी रहते थे, शेखुल इस्लाम थे, आपको जाना पड़ता था दूसरी खानकाहों में, दूसरे मदारिस में, बादशाह के मसले को हल करने के लिए वहाँ अदालतें लगती थी, उसके अंदर फैसला करने के लिए बाज़ का दूसरे पीरों के पास जाने के लिए आपका सिलसिला लगा रहता था, क्योंकि आपके पास तो बहुत बड़ा ओहदा था। तमाम उलमा जितने थे उन सब के आप हेड थे पूरे हिंद के अंदर, सिंध के अंदर, तो आपको जाना पड़ता था। लेकिन आखिरी उम्र में आपने उच्च शरीफ में मुस्तकिल कयाम फरमा लिया, क्याम आपने किया। जिनको आपने खलीफा बनाना होता था, तहज्जुद के बाद खास तौर पर मीटिंग होती है उनकी तरबियत करते हैं, जिनको खलीफा बनाना होता है, और जो आम तबका होता था इशराक के बाद उनको तबलीग करते थे। और आपकी तबलीग जो है, अब ये हमारे पास टाइम कम होता है, हमें सिर्फ लोगों के अंदर शौक को उजागर करना होता है, वरना डिटेल बयान करें एक ही वली का सिलसिला ख़त्म नहीं हो। हाँ फरमाते हैं कि एक शेख का मुरीद होना ज़रूरी है, वरना इस्लाह ना होगी। ना हर एक का मुरीद होता ना, इसका मुरीद इसका, एक होता है तालिब, फैज़ लेना, वो फैज़ हज़ारों से लो, लेकिन उस तकिल तौर पर तवज्जो एक के ऊपर लगा दो, तब तुम्हारी इस्लाह हो जाएगी। और शेख की कम अज़ कम सोबत 40 दिन है होनी चाहिए। अकीदत सबसे रखो, मगर जिस तरह दीन एक है, पैगंबर एक है, तो शेख भी एक ही होना चाहिए। और फरमाते हैं सालिक को चाहिए कि कभी बेवजू न रहे। हाँ ये है सूफिया। अब जो बंदा गंदा है तुम उसको सूफी कह के तो इतराज़ कर रहे हो। अब फरमाते हैं सालिक को कभी बेवजू नहीं रहना चाहिए। जो किरदार गुफ्तार और रफ्तार में सरकार का ताबे नहीं, वो मुसलमान नहीं है। सूफी तो बड़ी बात है, वली तो बड़ी बात है। सैयद जलालुद्दीन फरमा रहे हैं कि जो गुफ्तार में किरदार में रफ्तार में मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ताबे नहीं, वो मुसलमान नहीं। काजी इब्राहिम चिश्ती से फरमाया इल्म पढ़ो, इल्म पढ़ना बहुत ज़रूरी है, इल्म पढ़ो, और शब आखिर शब में तहज्जुद की नमाज पढ़ो, और सोते वक्त 3 बार पढ़ो अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह, या जो भी आपको आता है, और उसके बाद आमन रसूल बिमा उनज़िलाली मिन रब्बिल मोमिनून, ये आखिर तक आपने पढ़ी जहाँ से अगली सूरह शुरू हो जाती। और फरमाते हैं अगर इसको तुमने अपनी ज़िंदगी के अंदर मामूल बना लिया तो तमाम आफात से तुम बचे रहोगे, तो ये आपके लिए भी सबक है। और फरमाते हैं अक्सर लोगों को अपने नसब पर बड़ा फ़ख्र और घमंड होता है, फजूल किस्म का, खुद वो हैं कुछ नहीं, मेरे अब्बा ये थे, मेरे अब्बा ये थे, तेरे अब्बा तो ये थे। आज का दौर में तेरे अब्बा के बंदे नहीं हैं, अब तेरे बंदे हैं, तू उनको क्या दे रहा। बस सिंपल सी बात है, जो आदमी कह रहा था ना मेरे अब्बा ये थे, मेरे दादा ये थे, वो जब आपके दादा थे ना तो तब दादा के टाइम के बंदों को दादा फैज दे गए, अब दादा के बंदे मर चुके हैं उस टाइम के, काफी दुनिया से चले गए, अब तेरे बंदे आए हैं और तू इनके बराबर ऐसे है, अब ऐसे नहीं है, अब ऐसे है, अब इनको कुछ चाहिए तेरे पास नहीं मिल रहा उनको, तो इसलिए ये मत बता मैं ये हूं मैं ये हूं, तू इनकी तरह बन, तुझे कहने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, खुद ही चीज चलती रहेगी। तो फरमाते हैं कि अमल के बगैर नसब बेकार है। कहते हैं नूह अलैहिस्सलाम का बेटा देख लो, उसने अमल नहीं किया, तबाह हो गया। इन अकरमकुम इंदल्लाहि अतकाकुम, और फिर आपने फरमाया तमाम सहाबा की हम इज्जत करते हैं, सारे सहाबा को हम दोस्त रखते हैं और किसी सहाबा से बेजार नहीं। ये सैयद ज़ादा कह रहा है। आपके साथ जो भी आता आप हक वाज़े कर देते, बयान करते। एक दफ़ा चंद शहजादे आपके पास आए, उन्होंने रेशम के कपड़े पहने हुए थे, रेशम के, प्योर रेशम हराम है, रेशम के कपड़े पे, आपने फरमाया रेशम मर्द पर हराम है, रेशम मत पहना। और जो कोई आकर सजदा करता आपको, आप फौरन से उसे मना कर देते, कहने लगे सुनो सजदा तज़ीमी हराम है,
शिरक नहीं हराम है। अब जिसने दुनिया में आना है उसने आखिरकार जाना भी है। जनवरी 1384 में आप बीमार हो गए। आपने अपने मुरीद खास शेख कवामुद्दीन से पूछा, तुम बताओ तो सही यार, मेरे बाद खलीफा जानशीन किसको बनना चाहिए, ये तो ज़रा बताओ। वो कहने कि हुजूर आपके जो भाई हैं ना सैयद सदरुद्दीन राजू कताल, ये इतनी मुजाहदा करवाते थे मुरीदों को और इस कदर सख्त थे दीन के बारे में कि लोगों ने इनको कताल कहना शुरू कर दिया। कहने लगे ये आपके खलीफा सही बन सकते क्योंकि ये दीन के अंदर बड़े सख्त हैं। तो उस दौर में लोग पसंद उसे ही करते थे जो दीन के अंदर, जिसके अंदर नरमी नहीं होती थी। आपने फरमाया ठीक है, आपने अपने तमाम तबरुकात और सारी चीज़ें जो है वो उन्हें दे दी, अपना खलीफा आजम जो उन्हें मुकर्रर किया। अपने बेटे नासिरुद्दीन महमूद को सिर्फ एक खिरका आपने रखी, 10 ज़िलहज को अलालत के बावजूद आपने ईदगाह में नमाज पढ़ने के लिए आप गए। देखा आपने सूफियों को, बीमार भी हैं और ईद में नमाज पढ़ने के वापस जब आए तो गुरूब आफ्ताब के वक्त आपकी तबीयत बहुत खराब हुई और आप दुनिया से जो है वो रुखसत हो गए। रुखसत हुए अल्लाह अकबर जल्ला शानहू 10 ज़िलहज को। और ये जो आज मैं आपको सामने तकरीर कर रहा हूँ ये भी ईद का दिन है और सूरज गुरूब हो चुका है। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए। मैं उनके लिए फातिहा पढ़ चुका, आप भी पढ़ दीजिएगा। वा आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।